हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका आपके ही चैनल पर। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में जिस प्रोडक्ट के बारे में हम आपको जानकारी देना चाहते हैं उसका नाम है हमदर्द का जोशीना हर्बल कफ एंड कोल्ड रेमेडीज़। फ्रेंड्स, जैसा कि आप जानते हैं सर्दी के मौसम में कॉमन कफ एंड कोल्ड की प्रॉब्लम ज़्यादातर देखने में आती है। फ्रेंड्स, हम लोग बहुत ज़्यादा कंफ्यूज रहते हैं कि छोटे बच्चे को क्या डोज दिया जाए या किस दवाई का उपयोग किया जाए जिससे वो दवाई छोटे बच्चों पर, बड़ों पर, बुज़ुर्गों पर हार्मफुल इफ़ेक्ट ना डाले। फ्रेंड्स, हर्बल कफ रेमेडीज़ के अंदर कफ एंड कोल्ड का एक अचूक इलाज हमदर्द का जोशीना बहुत ही बढ़िया नेचुरल्स हर्ब्स को लेकर बनाया गया एक बेजोड़ कॉम्बिनेशन जो कॉमनली सर्दी, जुकाम, खांसी, आँख नाक से पानी बहना, गले में खुजली होना, खांसी आना, आँख नाक से पानी बहना, कफ का जमा हो जाना लंग्स में या बच्चों में देखा जाता है कि कुछ टॉफ़ीज़ वगैरह या सर्दी वाली चीज़ें, फल फ्रूट्स इस टाइप के खा लेने से उनके सीने से या गले से खरखराहट की आवाज़ आती है। उसके लिए एक बहुत ही बढ़िया कॉम्बिनेशन है। फ्रेंड्स, बात करेंगे इसकी कंपनी की तो हमदर्द लैबोरेटरीज इंडिया गाज़ियाबाद का एक टोटली हर्बल प्रोडक्ट जो बहुत ही बढ़िया रिजल्ट देता है। सर्दी, जुकाम, कफ, कोल्ड बच्चों के लिए, बड़ों के लिए, बुज़ुर्गों के लिए एक बेजोड़ आइटम है जो बहुत ही जल्दी इन सभी प्रॉब्लमों से निजात दिलाता है। फ्रेंड्स, बात करेंगे इसकी क्वांटिटी की तो लगभग 100 ml क्वांटिटी में 75 रुपीज़ में आपको आपके नियरेस्ट सभी मेडिकल स्टोर्स पर बड़ी ही आसानी से उपलब्ध हो जाएगा। फ्रेंड्स, डोजेस की यदि हम बात करेंगे तो उपयोग विधि जैसा कि इसके बॉक्स के ऊपर दी गई है उसी तरह से सेवन करना है। लेकिन इम्पोर्टेंट चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा फ्रेंड्स, जोशीना को यूज़ करने के लिए यदि आप गुनगुने पानी के साथ इसका कॉम्बिनेशन बनाते हैं तो ये बहुत ही जल्दी और अच्छा रिज़ल्ट देता है। फ्रेंड्स, आपको लगभग 1 कप गुनगुने पानी में करीब 1 से 2 चम्मच जोशीना सिरप के लेना है और उसका एक मिक्सचर लिक्विड अच्छे से मिक्स करके बना लेना है। और उसको आपको, जैसे बहुत ही छोटा बच्चा है, करीब 2-3 साल का बच्चा है, तो आप उस मिक्सचर में से 1 चम्मच उसे दे सकते हैं। उससे बड़ा है, यदि 5-6 साल का है तो आप उसे 2 चम्मच दे सकते हैं। बुज़ुर्ग हैं तो वो करीब करीब पूरा 2 चम्मच का जो मिक्सचर अपन ने बनाया है 1 कप गुनगुने पानी में वो ले सकते हैं। फ्रेंड्स, 2 से 3 बार इस मिक्सचर को हल्के गुनगुने पानी में इसी तरह से कॉम्बिनेशन बनाकर आपको लेना है या बच्चों को, बुज़ुर्गों को या बड़ों को देना है। फ्रेंड्स, बात करेंगे इंग्रेडिएंट की तो इसमें सबसे पहला इंग्रेडिएंट मुलेठी लिया गया है, साथ ही उन्नाब लिया गया है, साथ ही अमलतास लिया गया है और तुलसी। ये मेन इसके इंग्रेडिएंट है। इनको कॉम्बिनेशन बनाकर एक बहुत ही बढ़िया जोशीना हर्बल कफ एंड कोल्ड रेमेडीज़ बनाई गई है। फ्रेंड्स, आई होप मेरे इस वीडियो से मेरे ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों को ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा पहुँचे, यही मेरा उद्देश्य रहता है। फ्रेंड्स, वीडियो आप लाइक, शेयर और सब्सक्राइब भी करते चलिए जिससे हम लोगों का मोटिवेशन बढ़ता रहे और हम लोग इसी तरह के नए नए वीडियोज़ आप लोगों की सेवा में लेकर आते रहें। धन्यवाद।